ये देखिए हम लोग के घर आई है नीलकंठ बर्ड है। ये नीलकंठ है जो शिव जी का एक रूप होता है नीलकंठ। ओके, एंड मैं एक और बर्ड दिखाऊंगी जो यहाँ पे घोंसला बनाई है और वहाँ पे रह रही। ये है बुलबुल बर्ड एंड इसका यहाँ पे नेक्स्ट भी है, मैं दिखाती हूँ। और इसमें 3 एग्स भी हैं। मेरे सर के ऊपर इसने बनाया है एक नेक्स्ट।